कोरापुट मालकानगिरी जिले में गोटे किंबा दुईटा स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही आउ राज्य रे अनेक स्थान में वर्षा रहिबो 28 तारीख रे आ 29 तारीख रे जदि देखिबा राज्यर अधिकांश स्थान में हल्का रु मध्यम वर्षा लगी रहिबो ता सहित प्रबल रु अति प्रबल वर्षा गोटे किंबा दुईटा स्थान में होबार संभावना रही जेमति कि केन्द्रा प्रबल रु अति प्रबल वर्षा केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी गंजाम जिले रे एवं ता सहित प्रबल वर्षा गोटे किंबा दुईटा स्थान में जेमति कि भद्रक बालेश्वर मयूरभंज केउंझर ढेंकानाल अनुगुल बौद्ध खोर्धा बौद्ध कंधमाल रायगड़ा गजपति कोरापुट मालकानगिरी जिले में 29 तारीख रे प्रबल वर्षा गोटे किंबा दुईटा स्थान में रहिबार संभावना रही जेमति कि प्रबल अति प्रबल वर्षा जेमति कि मयूरभंज बालेश्वर भद्रक एवं प्रबल वर्षा गोटे किंबा दुईटा स्थान में जेमति कि केउंझर जाजपुर केन्द्रापड़ा एवं जगतसिंहपुर जिले में एपर्यंत आंकलन करा जायनी एपर्यंत कहा जायछि बात्याटी सृष्टि हेबार बात्यारे परिणत होबार संभावना रही 27 तारीख सकाळ सुधा दक्षिण पश्चिम एवं संलग्न पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर पर आंध्र ऊपर अधिक प्रभाव पकेबो ना ओडिशा ऊपर प्रभाव पकेब आंध्र उपर अधिक प्रभाव पकई पारे किंतु जोठी भी आसु वर्षा रहिबो ओडिशा को ओडिशा राज्य रे वर्षा रहिबो नॉर्थ आंध्र साउथ ओडिशा पर इंपैक्ट अधिक रहिबो जदी रेनफॉल इंपैक्ट मु जेमति फोरकास्ट देछि मोस्टली कोस्टल एरिया रे वर्षा प्रबल रहबो। अच्छा 27 28 29 तीन दिन वर्षा 27 28 29 पर पाग परिवर्तन आसीबो 29 पर पाग परिवर्तन पोर्ट वार्निंग किछि पोर्ट वार्निंग इश्यू करा जिवो काली डिप्रेशन फॉर्म हला पर सेटा डिटेल एबे आसीबो सेटा हमें शेयर करिवो ए पर्यंत जति इन्फॉर्मेशन अछि आज सकाळू जो देखिबा लास्ट 3 घंटा रे 3 किलोमीटर पर आवर रे गति करतला लो प्रेशर टी किंतु जेतबल डिप्रेशन आ साइक्लोन हबो तार भी फोरकास्ट दियछि बहुत कम समय रे मात्र 24 घंटा रे डीप डिप्रेशन रूप नै जाउछि डिप्रेशन काली हबो आउ डीप डिप्रेशन 26 रे मैडम ये जो आसुजी विशेष रूप से कोस्टल एरिया प्रभाव पकेइबो ना साउथ जेमती मु फोरकास्ट देइछि विशेष प्रभाव माने हमर जो फोरकास्ट हमें देखिबा जदी वर्षा हिसाब रे हमर उपकूलवर्ती अंचल जिला गुडी को विशेष करी बेसी वर्षा हबो कंपैरेटिवली साउथ ओडिशा विंड स्पीड और थंडरस्टॉर्म रो किछ वार्निंग थंडरस्टॉर्म वार्निंग रही थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग झटका विंड भी रहबो सेति पई लोक मानन को विशेष सूचना दिया जाउछि बिजुली घड़घड़ी रु निजु को रक्षा करंतु बिजुली घड़घड़ी समय रे बाहर न रुहंतु आउ बिजुली घड़घड़ी होबार बहुत प्रोबेबिलिटी बहुत पॉसिबिलिटी वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी